कफ वाली खांसी में अचूक है यह काढ़ा। कफ खांसी में कारगर। मूंगफली के बराबर गुड़ 3-4 काली मिर्च के साथ लेकर चबाएं, फिर निगलने से गले की खराश में राहत मिलती है। काढ़े के लिए अदरक, अजवाइन, लौंग को पानी में उबालें। इसे कफ वाली खांसी में पीने से आराम मिलता है। इसमें मिश्री या गुड़ भी डाल सकते हैं। इसी तरह पैन में 1 गिलास पानी में आधा चम्मच दालचीनी पाउडर डालकर धीमी आंच पर 10 मिनट पकाएं। ठंडा होने पर 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 1 बार लें, बलगम काटेगा। अजवाइन का काढ़ा। अजवाइन की तासीर गर्म होती है और इसे खाने से सर्दी जुकाम जैसी बीमारियां नहीं होती हैं। अजवाइन का काढ़ा बनाने के लिए 1 गिलास पानी उबलने के लिए रख दें। जब इसमें उबाल आने लगे तो थोड़ा सा गुड़ डाल दें और 1 चम्मच अजवाइन डाल दें। अब इसे इतना पकाएं कि काढ़ा लगभग आधा गिलास बचे। इस काढ़े को छानकर गुनगुना कर लें और पिएं। ये काढ़ा खांसी को 1 दिन में ठीक करेगा और इससे आपको पेट की समस्या से भी राहत मिलती है। शहद, किशमिश व मुनक्का मिलाकर खाएं। तुलसी, काली मिर्च व अदरक की चाय पीने से भी खांसी में आराम मिलता है। इसके अलावा हींग, त्रिफला, मुलेठी व मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी लाभ मिलता है। शहद, किशमिश, मुनक्के को मिलाकर खाने से खांसी में आराम मिलता है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से खांसी में फायदा होता है। सावधानी: काढ़े की तासीर गर्म होती है। हाई बीपी व जिन्हें उष्ण चीजों को लेने से दिक्कत हो वह इसे बिना आयुर्वेद विशेषज्ञ की परामर्श से न पिएं। सामान्यतः काढ़ों का प्रयोग दिन में 2 से 3 बार किया जा सकता है। सर्दी जुकाम में भी यह कारगर है। इससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है।